Good morning, everyone. Firstly, I would like to thank all the attendees who have joined on this Sunday morning. And let me start this session by paying my greetings to all my teachers and wish them a very happy Teachers' Day. And I am because of the efforts that my teachers have taken and the selfless service that they are giving to the society. I am very much obliged. Today we have met on the occasion of Swachhata Pakhwada 2021, where LIT is observing the Swachhata Pakhwada, and a lot of activities are being conducted under this particular 15 days of time span. And a part of this, today we have met all to discuss Swachhata as one of the key elements for well-being, right? And we are fortunate enough that Mr. Anurag Deshpande has agreed to deliver us a lecture on Swachhata and its different aspects. So I welcome you on behalf of Lakshminarayan Institute of Technology, sir. And for all the participants, let me introduce Mr. Anurag Deshpande. Anurag Deshpande is a BE from Nagpur University, Rashtrasanta Tukdoji Maharaj Nagpur University, and he did his BE in Electronics and Telecommunication. Post that, he did his Masters in the year 2014 from Pune University. After that, he was working with he was working as a lecturer at D.Y. Patil College of Engineering. His interest in the ancient Vedas made him do an MA in Vedas from Kavi Kulaguru Kalidas University in the Ramtek. And post that, he is jointly working with Shri Devnath Institute of Vedic Science and Research as a project coordinator. He also is involved in the Indian Knowledge System initiative by Ministry of Education, Delhi, and he is working as an assistant coordinator over there. He also happens to be a board of studies member for Kavi Kulaguru Kalidas Sanskrit Vishwavidyalaya, Ramtek, and his inputs towards Swachhata and the what does our ancient Vedas say about Swachhata and how advanced our Vedas were. I think he would be deliberating upon this. I welcome you, sir, on behalf of Lakshminarayan Institute of Technology. I thank you for accepting our invitation and for being a part of this wonderful session. Sir, you may proceed now. Thank you. Thank you so much, Saurabh, sir. Can you hear me? Yes, you are audible. You are audible. Adnyan Dimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militayena Tasmay Shri Gurave Namaha. Bharat Mata Ki Jaya. Thank you for inviting me for this talk on Swachhata, and it's my pleasure to interact with all of you. And first of all, I'd like to congratulate the staff members and Mr. Jogrega sir for celebrating this 15 days Pakwada on Swachhata. Respected HOD sir, who is also present in the talk, and all the other members, students, and my dear friends. I'm going to interact with you all on this Swachhata talk in might be English Hindi mix, that is English, which generally we have heard about. So to start with, स्वच्छता जिसे हम कहते हैं बहुत ही गहन विषय है, पहले नहीं था अब है,
तो चैलेंजेस क्या है, क्या क्या चुनौतियां होती है जब हम स्वच्छता के बारे में सोचते हैं? जब हम छोटे थे तो वी यूज टू गो टू द स्कूल विद द यूनिफॉर्म, एंड स्पेशली द यूनिफॉर्म, द शर्ट, द कलर ऑफ द यूनिफॉर्म वॉज द शर्ट वॉज ऑफ व्हाइट कलर। बहुत सारे स्कूलों में ऐसा था कि शर्ट जो था वो व्हाइट कलर का होता था, और वहीं से चुनौती शुरू हो जाती है, क्योंकि द एजेंडा इज आप स्कूल में जाओ, आप खेलो, आप पढ़ाई करो, आप मारपीट करो, है ना, और सब होने के बाद विदाउट अ मार्क ऑफ इंक ऑन द व्हाइट शर्ट आपको घर वापस आना है। ये जो चुनौती है, ये तब जब हम स्कूल में थे तो कितनी बड़ी थी, और जब घर पे आके एक भी वो इंक का धब्बा, मुझे पता नहीं अभी स्कूलों में इंक इंक पेन यूज करते हैं या नहीं, लेकिन वो जो इंक का धब्बा था, दैट क्रिएटेड सो मच नॉइज न्यूसेंस इन अवर हाउस कि सब सब ऐसे मीटिंग के जैसे बैठ जाते थे घर पे, हमारे माँ, हमारे पिताजी, और उस पर चर्चा होती थी 15-20 मिनट। कैन यू इमेजिन? ये एक बड़ी चुनौती जो हम स्वच्छता की, आप नीट एंड क्लीन क्यों नहीं रह सकते, और रो चलता था, और वही बस उसी में हम लगे रहते थे। थोड़े से बड़े होते हैं तो पता चलता है, आई एम ऑल्सो एन इंजीनियर, मुझे पता है इंजीनियरिंग लाइफ कैसी होती है। आप सब बहुत खुशनसीब है कि आप इंजीनियरिंग लाइफ जी रहे हो। एक बार आप इंजीनियर होने के बाद आप वो बहुत मिस करोगे, मुझे पता है। तो इंजीनियरिंग लाइफ में बहुत बार ऐसा होता है कि आप आपके स्टूडेंट्स, आपके जो दोस्त लोग होते हैं वो हॉस्टलाइट्स होते हैं, कुछ लोग रूम पे रहते हैं, तो वहाँ पे रूम पे हम बहुत बार ऐसा होता था कि हम जाते थे, हम सारे दोस्त लोग कंबाइंड स्टडी, जो एक पार्ट इंजीनियरिंग में बहुत बार होता है, तो ग्रुप स्टडी के लिए हम लोग किसी के रूम पे जाते थे पढ़ने के लिए। अब पढ़ने के लिए वहाँ पे जाओ तो रूम पे सबसे बड़ा बोर्ड लगा रहता था कि वर्ल्ड्स बेस्ट रूम, और वर्ल्ड्स बेस्ट रूम के नीचे थोड़ा सा भी और रहता था कि वर्ल्ड्स बेस्ट नीट एंड क्लीन रूम। तो हम नॉक करते थे कि चलो अंदर जाके अब पढ़े, अंदर से आवाज आती थी कि अरे दरवाजा खुला है भाई, अंदर आ जाओ। दरवाजा खुला है लेकिन खुल ही नहीं रहा है। अब हम खुलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन दरवाजा खुल नहीं रहा है। फिर पता चलता है कि दरवाजे के पीछे ऐसे बहुत सारे कुछ कुछ जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स, वस्तुएं ऐसे जो पड़ी होती है, उसकी वजह से वो दरवाजा खुल नहीं पाता है। फिर वो थोड़ा धीरे धीरे करके बाजू होता है, फिर वो दरवाजा खुलता है। अब अंदर जाने के बाद जो बैठने की जगह होती है वो तो सारी बुक्स, और वो उससे दैट इज मतलब वो तो अंडरस्टूड है कि चेयर पे और बेड पे आपको हमको बैठना ही नहीं है, वो तो बुक्स और बाकी चीजों के लिए बड़ी होती है। तो वो होता था, फिर वो पूरा उठा के बाजू में करिए, उसको थोड़ी सी कहीं से भी तो भी एक जगह बन जाती थी, और जहाँ पे वी यूज टू सिट, और अब बैठ गए, अब हमको शुरू करना है। तो यू सी द चैलेंजेस कि ये जो क्लीनलीनेस वाला काम है, ये क्लीनलीनेस कितना इम्पोर्टेंट है कि अगर हम कोई चीज को देखे, अगर हम टाइम देखे तो टाइम कितना बचता है, अगर वो सब नहीं होता था, और बाय चांस दूसरा उल्टा अगर होता था कि सब कुछ क्लीन है, सब कुछ अपने अपने जगह पे है, तो अंदर जाते बराबर पढ़ाई शुरू हो सकती थी। लेकिन दिस इज द क्वालिटी, दिस इज द टेंडेंसी, एंड स्पेशली आई एम टॉकिंग टू द यूथ ऑफ दिस जनरेशन, विच इज ब्रिलियंट, विच इज इंटेलिजेंट, विच हैज दैट कैपेबिलिटी टू रीच आउट टू एनी गोल, विच हैज दैट कैपेबिलिटी, विच हैज द कैपेसिटी टू एंश्योर व्हाट दे हैव थॉट ऑफ एंड दे हैव टू अचीव। लेकिन एक छोटा सा प्रॉब्लम आ जाता है, एंड दैट इज एक इतना सा वर्ड जो हमें कभी कभी खटकता है, वो है स्वच्छता। तो ये स्वच्छता है क्या, क्यों ये प्रॉब्लमेटिक है, इसमें इसमें क्या ऐसी बातें हैं जो हमको पसंद नहीं है? स्वच्छता किसको पसंद नहीं है? स्वच्छता सबको पसंद है, एक टेंडेंसी है, एक नेचुरल इंस्टिंक्ट है कि स्वच्छता पसंद है। आप रेलवे स्टेशन पे चले जाइए, चार बेंचेस पड़ी है, दो अच्छी है, दो गंदी है, आप कहाँ बैठेंगे? आप अच्छी अच्छी बेंच पे ही जाके बैठेंगे, आपको बिल्कुल कोई शौक नहीं है जो गंदे बेंच पे जाके बैठे और सब कुछ अपने आंग पे ले ले। बहुत बार ऐसा होता है कि हम हर जगह जाके देखते हैं और सिर्फ कोसते रहते हैं आपके मामा मामी, चाचा चाची, और ये सारी जितने भी आपके जो रिलेटिव्स हैं, ये कभी कभी रिलेटिव्स जो
यूएस से, ऑस्ट्रेलिया से, बाहर के देशों से जब आती है और बोलती है कि बाप रे वहां पे जो स्वच्छता थी अगर ये हमारे देश में आ गई तो क्या होगा, लेकिन वहां पे आपने अगर उनको पूछा तो वो ये नहीं बता पाएंगे कि आपने ऐसे किसी को देखा है जो रास्ते पे कुछ फेंक रहा हो, कूड़ा कचरा फेंक रहा हो। तो ये प्रॉब्लम क्या है, व्हाट इज द एक्चुअल, व्हाट इज द प्रॉब्लम, कि सब कुछ पता होने के बाद भी हम क्यों उसको ओवरकम नहीं कर पा रहे हैं। सो द प्रॉब्लम इज दैट गैप कि मुझे करना है, मुझे करना है, ये जब तक अपने अंदर आएगा नहीं तब तक वो होगा नहीं। एंड उसी से रिलेटेड 2014 से जो प्रधानमंत्री जी ने ये स्वच्छता अभियान का जो एक शुरुआत, जो श्रृंखला शुरू की है, उससे आपको एक मैं ये नहीं कहूंगा कि वो गवर्नमेंट बहुत अच्छी है, मैं ये भी नहीं कहूंगा कि मैं मोदी जी का समर्थक हूँ, ठीक है, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि ये मोदी जी की वजह से हुआ है। दिस वॉज जस्ट एन इनिशिएटिव विच वॉज कैरिड एंड विच वॉज टेकन, द रिस्पॉन्सिबिलिटी वॉज टेकन बाय ऑल ऑफ अस। ये जो 125 करोड़ देशवासियों जो बोलते हैं वो सही बात है, हमने वो इनिशिएटिव को अपने दिमाग में लिया एंड दैट वॉज इम्प्लीमेंटेड। और अब जाके जो थोड़ी सी पिक्चर चेंज हुई है स्वच्छता के बारे में, ये वो पिक्चर है। अब बहुत बार देखते थे पहले टीवी पे वगैरह आता था कि स्कूल के छात्रों को एक यूज करते थे, एक ऐसा वीडियो बनाते थे और बोलते थे कि देखो स्कूल के छात्रों को स्वच्छता स्वच्छ काम पे लगा रहे हैं, टीचर्स उनको काम पे लगा रहे हैं, और वो पूरा वीडियो हर जगह चला जाता था। और फिर पेरेंट्स को तो एक मौका ही मिल जाता था, पेरेंट्स सब स्कूल में आके बोलते थे कि हमारे बच्चों को आपने कैसे लगाया, कैसे इस पे लगाया, काम पे लगाया। और आज की स्थिति देखिए, आज 2 अक्टूबर को जब घर से बच्चा नहीं निकलता है तो मारा कहती कि आज स्वच्छता अभियान नहीं है स्कूल में, तो जाओ नहीं, अगर नहीं है तो भी अपने आसपास के यहाँ पे जाओ, कूड़ा कचरा फेंको, बाजू में करो। ये जो एक बदलाव आया है, दिस इज आई थिंक द रिवोल्यूशन विच वी हैव एक्चुअली सीन इन दिस 5 to 6 years। सो स्वच्छता है क्या, हम सबको स्वच्छता के बारे में सब पता है, लेकिन फिर भी एक जस्ट अ थॉट कि स्वच्छता ये है कि सब कुछ ठीक ठाक रखना है, सब आजू बाजू में सब कुछ जो भी है वो बाजू में करके सब क्लीन रखना है, इस स्वच्छता। अगर आप देखें तो बहुत बार ऐसा होता है कि जो चीजें हमको बाहर देखनी है, अगर दीवार पे अपने अपनी जो विंडो है वो विंडो ग्लास अगर ठीक से पोंछा हुआ नहीं है तो बाहर का जो दृश्य है वो क्लियर नहीं दिखता है। बाहर का दृश्य क्लियर ही है, हमको अच्छे से ही दिखता है, लेकिन जस्ट अ प्रोसेस कि वो ग्लास को पोंछना है। इफ यू क्लीन द ग्लास ग्लास ऑफ द विंडो यू कैन सी द एक्चुअल थिंग विच इज गोइंग अराउंड। तो ये जो क्लीनिंग है दैट इज द अनडिजायर्ड पार्ट। सो व्हाट आई सजेस्ट दैट, और द क्लीनलीनेस की डेफिनेशन जो मुझे अच्छी लगती है वो ये है कि रिमूविंग दैट अनडिजायर्ड पार्ट फ्रॉम द डिजायर्ड थिंग। हमको अगर बहुत बार ऐसा होता है कि डेस्कटॉप पे जो फाइल्स होती है वो फाइल हमको कहीं दिखती नहीं है, इतना सारा डेस्कटॉप पे आ जाता है सब कुछ। आई नो कि हर एक जन डेस्कटॉप यूज करता है और इतनी सारी फाइल्स वो हर ड्राइव में जाके सेव करना, वो इतना इतना टाइम भी नहीं रहता है हमारे पास, तो बहुत बार ऐसा होता है कि डेस्कटॉप पे ही बहुत सारी फाइल्स आ जाती है। तो हम क्या करते हैं, हम वो डेस्कटॉप के फाइल्स को जो अनवांटेड है वो रिमूव करते हैं ताकि जो फोकस करने वाली फाइल है वो दिखे। तो अगर हम देखें कि भगवद गीता या महाभारत में क्या हुआ था, भगवान कृष्ण ने अर्जुन को क्या कहा था, अर्जुन को क्या प्रॉब्लम हुई थी, प्रॉब्लम यही थी कि धर्म की स्थापना करनी थी, सामने इतने सारे लोग खड़े थे और एक एजेंडा जो उनके दिमाग में था कि हमको ये लड़ाई जीतनी है। अब लड़ाई जीतने के लिए ग्राउंड पे भी आ गए, सब कुछ हो गया, तो फिर क्या प्रॉब्लम था, अर्जुन रुक क्यों गए, रुक क्यों गए, रुकने की कुछ तो वजह होंगी जो उनके, ऐसा तो नहीं था कि वो बोल रहे कि मुझे अभी वो धनुष बाण चलाना नहीं आ रहा है, ऐसा भी नहीं था कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि अब मैं किस किस को मारू, प्लान वॉज रेडी, जस्ट जस्ट द थिंग वॉज टू इम्प्लीमेंटेड एक्शन प्लान, लेकिन फिर भी वो कर नहीं पाए। क्यों, क्योंकि वो दिमाग में जो प्रॉब्लम आ गया था वो गंदगी ही बोलेंगे, जो भगवान कृष्ण ने बाद में उसको साफ करने के बाद जो सब हुआ हमको पता है। तो द थिंग इज, स्वच्छता इज नॉट ओनली रिलेटेड विद द फिजिकल और एनवायरमेंटल और सोशल।
it is the personal thing which we want to implement in our day to day life. तो अगर हम शास्त्रों में देखें तो स्वच्छता की डेफिनेशन क्या है, स्व मीन्स स्वच्छता को अगर हम ये करें तो स्व मीन्स स्वयं, खुद, मैं, और छता मीन्स साफ करना, स्वयं को साफ करना इस स्वच्छता, सीधा सीधा जो हमारे शास्त्र में कहा गया हुआ है, जो संस्कृत टेक्स्ट में हमको मिलता है. लेकिन स्वच्छता ये तांत्रिक शब्द है, आप ये नहीं कह सकते कि मैंने नहा लिया और मैं स्वच्छ हो गया, ठीक है. लेकिन इसके और अगर आगे हम गए तो दैट इज वन वन स्टेप विच इज क्लिकिंग समथिंग. बहुत बार ऐसा होता है कि वो एक समाधान नहीं मिलता है, बहुत सिरेमिक की टाइल्स रहती है, शार रहता है, सब कुछ अच्छा रहता है, बाथरूम एकदम क्लीन रहता है, लेकिन फिर भी नहाने के बाद आने के बाद क्यों ऐसा नहीं लगता कि कुछ मिसिंग है, ऐसा अच्छा नहीं लगता है, ऐसे स्वच्छ तो हो गए हम लेकिन प्रॉब्लम कहाँ है. तो वो पार्ट है शुद्धता विच इज रिलेटेड विथ स्वच्छता. स्वच्छता और शुद्धता ये जो दो एंटिटीज है जो हमारे शास्त्र ने बताई है वो बहुत इंपॉर्टेंट है. नहाने से हम स्वच्छ तो हो जाएंगे लेकिन नहाने से हम शुद्ध भी होते हैं, इसका भी बहुत ज्यादा हमारे शास्त्र में उसका इंपॉर्टेंस है. हम लोग देखते हैं आजू बाजू में कि आजकल टाइम नहीं मिलता है, टाइम का बहुत अभाव है, टाइम किसी के पास वक्त नहीं है, कुछ भी बहुत फास्ट चाहिए, सब कुछ फास्ट चाहिए. तो उसकी वजह से क्या होता है कि रात को सुबह सुबह हमको पेपर को जाना रहता है, अब नाइट तो मारनी पड़ेंगी क्योंकि हम जो पढ़ाई करते हैं वो तो 2 महीने पहले से शुरू नहीं करते. तो एक दिन पहले हम जो पढ़ाई शुरू करते हैं और वो रात तक चलती है, रात पूरी रात निकलने के बाद हम सुबह उठते हैं, तो उठने के बाद हम निकलने के वक्त होते हैं कि मेरे को टाइम नहीं, अब मैं नहा नहीं सकता, अब मुझे कुछ भी करके बस एग्जाम सेंटर में पहुंचना है, मुझे नहीं नहाना है, और नहाना नहीं है तो फिर क्या करना है, तो फिर मुझे बस अपना 1-2-3 परफ्यूम लगा लिए क्योंकि बहुत अच्छा लगता है, थोड़ा सा सुगंध सुगंध आ गया, थोड़ा सा बाहर आजू बाजू में थोड़ा लोगों को भी अच्छा लगता है. तो आजकल तो नहाने की क्या जरूरत है, फिर तो सब कुछ कर लिया और बाहर चले गए. लेकिन हमारे यहाँ पे नहाने का एक अलग इंपॉर्टेंस बताया गया है जो मैं थोड़ा सा नहाने पे फोकस करूंगा. नहाने को स्नान कहते हैं, और नहाना ये जो शब्द है इसमें न प्लस आन ये 2 वर्ड्स आते हैं. नहाना इज कि कोई भी चीज को हम जब बद्ध होते हैं कि उसे हम वो अचीव करनी है, उसके लिए हमको जो धारण करना पड़ता है वो हमारी चित्त की शुद्धि होती है और हमारी स्वच्छता दोनों होता है. दैट इज द फिजिकल मतलब बाह्य शुद्धता और आंतरिक शुद्धता जिसे हम कहते हैं. तो वो दोनों चीजें ये नहाने में आती है. तो नहाते वक्त बहुत बार ऐसा होता है, मराठी यहाँ पे जो लोग होंगे उसमें एक वर्ड है अंघोल. अंघोल जो शब्द है ये अंगोल से आया हुआ है, जो केवल बाहरी जो प्रकृति है उसको दिखाता है, जो बस केवल मतलब शरीर को धुलाना इस अंगोल. लेकिन स्नान जो है ये आंतरिक और बाह्य दोनों शुद्धता की बात करता है. तो इसलिए नहाना बहुत इंपॉर्टेंट है. जो नहीं भी आज हमको लगता है कि नहाने से बहुत टाइम वेस्ट होता है, लेकिन टाइम वेस्ट नहीं होता है, दैट इज द इनर पीस ऑफ माइंड. सो एक शास्त्र में एक कहा गया है कि अद्भिः गात्राणि शुद्धयन्ति मनः सत्येन शुद्धयति विद्या तपोभ्याम भूतात्मा बुद्धि ज्ञानेन शुद्धयति. इसका मीनिंग देखते हैं कि एक स्मृति ग्रंथ में बहुत अच्छा ये कहा गया है और आज के इसमें बहुत रिलेवेंट मुझे लगा, इसलिए मैं ये एग्जांपल दे रहा हूं. तो अद्भिः गात्राणि शुद्धयन्ति, अद्भिः मतलब पानी, गात्राणि शुद्धयन्ति, गात्राणि मतलब शरीर, पानी से केवल शरीर शुद्ध होता है, स्वच्छ होता है, शुद्ध होता है जो हम कह सकते. मन सत्येन शुद्धयति, मन जो है, अब देखिए बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे मन में बहुत प्रॉब्लम, मतलब मन ये चीज ही बहुत प्रॉब्लमेटिक है. हमको सब कुछ पता रहता है दिमाग में, लेकिन मन कुछ और कहता है और सब कुछ बिगड़ जाता है. मन से सोचने, मन को कंट्रोल में करना ही एक्चुअली हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि मन इंद्रियों को अपने कंट्रोल में लाना इज द अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव. तो मन मन क्या करता है, फिर हमारे मन में, मन से जुड़े हुए बहुत सारे शब्द है, मनोविकार है. हाँ, हम मन मन को कैसे यूज करते हैं कि मेरा मन, तेरा मन हमेशा उसी में रहता है, तेरा मन पैसों में है, तेरा मन इसमें है, मन उसमें है, मन इसमें है उसमें, मतलब क्या है.
तो मन जो है ये कोई चीज है जो हमें पास में भी रखती है और हमें दूर में भी ले जा सकती है। अगर हम यहाँ पे बैठे हुए कहीं पे क्रिकेट मैच चल रहा है, अगर आज लंदन में लॉर्ड्स में इंडिया वर्सेस इंग्लैंड क्रिकेट मैच चल रहा है, तो हमें देखने की इच्छा हुई तो हमने वो टीवी लगाया और हम वो देख रहे हैं। हमारा हमको पता है, हम अगर हम वहां पे जाके आए तो अगर आंखें भी बंद करें तो हमको पता रहता है कि लॉर्ड्स में ऐसा ऐसा है। मैं इंग्लैंड जाके आया हूं तो मुझे पता चलता है कि यहाँ पे ये है, यहाँ पे वो है। क्यों? तो कौन दिखा रहा है ये सब? ये सब मन है जो कहीं से भी आपको कहीं पे भी लेके जा सकता है। तो अगर ये मन हमको यहाँ पे बैठे बैठे दूर का दिखा सकता है, तो उसमें कितनी कैपेसिटी है कि वो हर जगह पे हमारे साथ है। तो उसको साफ रखना ये सबसे बड़ी चुनौती है। अगर मन साफ नहीं है तो बहुत बार लोग कहते हैं कि वो आदमी अच्छा है लेकिन उसका मन साफ नहीं है। मन साफ का क्या करना है? साबुन से थोड़ी धोना है मन को। तो मन साफ रखना, मन किससे साफ होता है? मनः सत्येन शुद्धयति। अब सत्य मतलब बहुत बार बोलेंगे ट्रुथ, बस ट्रुथ बोलते रहो और मन साफ रहेगा, ऐसा नहीं है। सत्य में सत शब्द है, सत मतलब अच्छा। जो जो हमको लगता है कि बाहर अच्छा है, अगर कोई हम बाहर से कहीं कहीं से जा रहे हैं और कोई गिर जाए तो हमको जो लगता है कि यार उसको उठाना चाहिए, तो ये जो अंदर से आवाज आती है ये मन की होती है जो सद्वृत्ति के लिए प्रवृत्त करती है, तो उसे कहते हैं सत। ये सत जो है ये वो मन का सत है जो अच्छा करता है। तो मन हमेशा जो हम अच्छा करते रहते हैं उससे शुद्ध होता है, ऐसे लिखा है। विद्या तपेभ्याम भूतात्म। विद्या जो है वो तप से शुद्ध होती है। हम जो ये ज्ञान ग्रहण करते हैं उसको एक तप की आवश्यकता होती है। मुझे पता है बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे बंदिश बैंडिट्स देखा होगा। उसमें सेकेंड एपिसोड आपको पता है कि उसमें उसका नाम है शुद्धिकरण। उसको तो सब कुछ आते रहता है, वो तो सब कुछ अच्छे से गा भी सकता है, सब कुछ हो सकता है, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ है? और उसके जो वो जो दादाजी रहते हैं वो क्यों बोलते हैं उसको कि शुद्धिकरण की आवश्यकता है? तो शुद्धिकरण इज समथिंग विच इज तप। तप ये जो वर्ड है ये आजकल वो नहीं है कि अरण्य में जाओ और तप करते रहो और आंखें बंद करके 12 12 साल बैठो, ये तप नहीं है। ये तप वो तप उस जमाने में था, लेकिन आज जो तप है वो है मन को तपाना। जो तप जो होता है, जिसे हम अब कोई भी अगर मेटल है उसको अगर हमको मोल्ड करना है तो मेटल को मोल्ड करने के लिए क्या करना पड़ेगा? उसको उसको हीट देनी पड़ेगी और वो हीट देने के बाद ही वो मोल्ड हो पाएगा। तो ये जो तप है तो उसका होता है, और जो प्रायश्चित्त जो शब्द आता है वो उसी का है। तो पश्चाताप जो हमें जो तपाता है, और तप्त होने के बाद जो हम कोई भी गलती जो है वो स्वीकारते हैं, और स्वीकारने के बाद वो जो पश्चाताप होता है वो तपना जो होता है उससे हमारी इंद्रिय, हमारे मन, हमारे अंतःकरण जिसे हम कहते हैं, वो सब कुछ शुद्ध होता है। तो विद्या जो है ये तप से शुद्ध होती है। जितना हम नॉलेज लेते हैं, अगर हम बहुत ज्यादा लग्जीरियस एनवायरमेंट में रहे, तो जो मराठी में माइंड थी ना कि छड़ी लागे छम छम विद्या यही गम गम, बहुत बार ऐसा मराठी के जो लोग हैं उनको पता है। तो छड़ी लागे छम छम क्यों क्यों मारना है? पहले के जो टीचर्स थे वो मारते क्यों थे? आपको भी मुझे लगता है एक होगा कि बचपन में जब हमारी माँ या हमारे पिताजी कोई आंसर रट्टा नहीं होता था तो मारते थे, और उसके बाद अचानक हम पूरा का पूरा आंसर बड़बड़ाते थे। वो क्या है? जब हमें लगता है, जब वो तप होता है, उससे वो नॉलेज जो है वो हम अच्छे से ग्रास्प कर सकते हैं। तो विद्या तपे तपोभ्या भूतात्मा बुद्धि ज्ञाने न शुद्धयति। अब बुद्धि भी शुद्ध होनी जरूरत है। आप सोचे कि बुद्धि अगर ठीक नहीं रही तो क्या हो सकता है? आप अगर रास्ते से जा रहे हैं और सामने वाले की बुद्धि ठीक है इसलिए वो बराबर आजू बाजू से निकल रहा है, उसकी बुद्धि अगर घूम गई और उसने आंग पिला लिया, तो कितनी ऐसी बातें हैं कि जो बुद्धि ठीक है सबकी इसलिए सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। अगर बुद्धि सबकी घूम जाए, अशुद्ध हो जाए, तो आप सोचो कि क्या कहर हो सकता है। और वही हुआ है। तालिबान हम जो देख रहे हैं अफगानिस्तान में, वो बुद्धि की अशुद्धि ही है जो मैं कहूंगा कि आज ये सब हमको देखने मिल रहा है। तो बुद्धि का बहुत इंपॉर्टेंस है। और बुद्धि ग्रहण कैसे होती है, बुद्धि का क्या बोलते हैं कैपेसिटी क्या है? एक बार एक गुरु और शिष्य दोनों
समुद्र के अपना गंगा जी के तट पे खड़े थे, और वहां से एक नौका जो है बोट वॉज गोइंग ऑन फ्रॉम द रिवर गंगा, ऑन द रिवर गंगा। तो शिष्य ने कहा गुरु को कि आपने मुझे इतना सब कुछ सिखाया, लेकिन एक वो मिल नहीं रहा है कि ऐसा कुछ कुछ तो है गोपनीय जो मुझे समझ नहीं रहा है कि आपने, मुझे लगता है नहीं सिखाया है। तो मुझे वो पार्ट सीखना है, मुझे वो ट्रिक सीखनी है, मुझे कुछ तो भी वो चाहिए जिससे मुझे लगे कि मैं कंप्लीट हूँ। तो गुरु कहते हैं कि ठीक है वो मैं सिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले तुम्हें सामने क्या दिख रहा है? तो बोले नौका है जो चल रही है। तो किस पे चल रही है? बोले गंगा के पानी पे चल रही है। तो बोले एक काम करो, ये लोटा लो और एक पानी, एक लोटे भर पानी यहाँ पे लाके दिखाओ। बोलता है उसमें कौन सा ज्ञान है और क्या रॉकेट साइंस है, अभी जाता हूँ। वो जाता है और वो पानी लेके आ जाता है। गुरु कहता है कि अब ये जो नौका है ये इसमें चला के दिखाओ। वो हंसने लगता है, बोले गुरु की बुद्धि फिर गई लगता है, ऐसे कैसे हो सकता है, वो नौका जो है वो इसमें कैसे चल सकती है? तो बोले क्यों नहीं चल सकती, ये पानी कौन सा है? बोले गंगा का। तो वो पानी कौन सा है? तो बोले गंगा का। तो गंगे के पानी में अगर नौका चल रही है तो इस पे क्यों नहीं चल सकती? तब तो उसको समझता है कि वो एक अलग चीज है जिसे हम कहते हैं व्यापकता। जो उस पर्टिकुलर लोटे में जो पानी था वो व्यापक होने के बाद उसमें वो नौका चल सकती थी। तो हमारी जो बुद्धि है ये जब तक हम उसको वाइडन नहीं करेंगे, जिसको जिसको हम कहते हैं कि अपना पर्सपेक्टिव जो है वो वाइडन करो, तो वो बुद्धि का ही प्रकार है। बहुत सारी चीजें हैं जो हम थोड़ा सा वो जो बोलते हैं ना कि ऐसी ऐसी मत रखो ऐसा रखो, वो उसी के कारण है। अगर हम ये ऐसा खोले, पर्सपेक्टिव अपना वाइडर करें, तो बहुत सारी चीजें समझ में आ जाती है। तो बुद्धि का ये जो कैपेसिटी है टू वाइडन, तो वो किससे होती है? ज्ञानेन शुद्धयति। बहुत बार आपने देखा होगा लोग कहते हैं कि मैं घर पे बैठा रहता हूँ, अभी रिटायर्ड हो गया हूँ। बहुत बड़े बड़े पोस्ट से रिटायर होता है, लेकिन रिटायर होने के 5 साल बाद वो पागल हो जाते हैं। बहुत बार ऐसे ऐसे कितनी सारी इंसिडेंट्स मैंने भी सुनी है, आपने भी सुनी होंगी, कि रिटायरमेंट के बाद लोग पागल हो जाते हैं। क्यों? कि 60 साल वो बुद्धि अपने आप अच्छे से चल रही थी, और अब उस पे जो बैठ रहा है, जो बोलते हैं कि बुद्धि जंग खाई हुई है, दैट इज अस्वच्छता विच इज देयर इन अवर ब्रेन, ऑन द ब्रेन। वो दिखती नहीं है लेकिन वो हटानी पड़ती है। वो हटाने के लिए क्या करना पड़ता है? तो यू हैव टू रिमेन अपडेटेड। जो अपडेट करना बोलते हैं, क्यों हमेशा बोलते हैं लोग कि अपडेट रहना चाहिए, हमको सब कुछ पता रहना चाहिए, करंट अफेयर्स पता रहने चाहिए, ये केवल इसी के कारण नहीं है कि बस कहीं दिखाना है, प्रदर्शन करना है, ऐसा नहीं है। वो हमारे स्वच्छता और शुद्धता के लिए है, हमारी बुद्धि उससे शुद्ध होती है। तो ये जो श्लोक जो हमारे शास्त्र में दिया है, कितना सोच समझ के है कि शरीर जो है वो पानी से शुद्ध होता है, ठीक है, लेकिन मन की शुद्धि, बुद्धि की शुद्धि, आत्मा की शुद्धि और अंतःकरण, जो आपने नाम सुना होगा, वो अंतःकरण 4 चीजों से बनता है, मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार। मैं आई एम नॉट गोइंग टू गेट इनटू द डिटेल्स ऑफ ऑल दिस, लेकिन मन और बुद्धि तो हमें पता है। और चित्त शुद्ध रखना, बहुत बार लोग बोलते हैं कि अपना चित्त शुद्ध नहीं है, चित्त स्थिर नहीं है। चित्त स्थिर करना मतलब क्या है? तो वो वही है जो प्रैक्टिस से होता है। हम हमारे मन और बुद्धि को जो आदतें लगाते हैं, आदतें क्यों अच्छी चाहिए? ताकि जब इनवॉलेंटरी एक्शंस हो, तब ये सब जब शुद्ध रहे, तो इनवॉलेंटरी एक्शंस में भी हम अच्छे काम करें। कभी कभी एकदम से होता है ना कि किसी को कोई, अगर कोई, फिर से वही एग्जाम्पल, अगर कोई गिरता है तो हम हमको ऐसे 5 मिनट सोचना नहीं पड़ता है कि हाँ मेरे को अभी उसको उठाना है। वो एक वॉलेंटरी एक्शन चली जाती है कि अरे क्या हो गया, गिर गए। तो ये जो है ये हमारी बुद्धि की शुद्धता, मन की शुद्धता की वजह से होता है। तो छोटी छोटी बातें हैं, आपको सबको पता है कि स्वच्छता क्या है, लेकिन आज का जो टॉक है, जो स्वच्छता पे बात करनी है, वो इतना ही है कि अस्वच्छ ना होना यही स्वच्छता है। हमें जो ज्ञान है वो ज्ञान हमारे अंदर ही है, वो अज्ञान को मिटा के ज्ञान बाहर निकालना है। तो अज्ञान अज्ञान का जो आवरण हमारे पे आ जाता है। बहुत बार ऐसे बोलते हैं ना लोग कि ज्ञान हम में ही है, तो हम ज्ञानमयो विज्ञानमयो सी, जो हम अथर्व शीर्षक में भी कहते हैं। तो हम ज्ञान हम सब में है, हम सब ही महात्मा हैं, लेकिन हम महात्मा कब बनेंगे? जब ये अज्ञान दूर होगा। मतलब ये जो बैठा हुआ है, जो गंदगी है,
ये जब हम बाहर बाजू में करेंगे तो दैट इज द अनडिजायर्ड पार्ट फॉर द डिजायर्ड गोल, ये जब हम रिमूव करेंगे दैट इज मुझे लगता है स्वच्छता। तो ये एक प्रोसेस है, सब कुछ रेडी है, सो मेकिंग मेकिंग एन एक्शन प्लान एंड इम्प्लीमेंट इट इज स्वच्छता। बहुत बार अभी अभी ये 3 4 सालों में भी मैं अभी कुंभ के मेले में भी गया था, बहुत मजा आती है। अगर आप कोई नहीं गए तो मुझे भी पहले पता नहीं था कि कुंभ के मेले में क्या होता है। बहुत बार हम स्टोरीज भी सुनते हैं कुंभ के मेले में बिछड़े हुए वगैरह, हम सोचते हैं कि ठीक है क्राउड होगा कितना होगा, लेकिन आप जब जाते हैं और देखते हैं वहां पे करोड़ों की जो संख्या में लोग दिखते हैं, मतलब ये धर्म और ये सब मैं बात कर ही नहीं रहा, आप अपने अंदर के जो समाधान है उसके लिए ही मैं बोल रहा हूँ। एडवेंचर, अगर जिसको एडवेंचर पसंद है उसने कुंभ के मेले में जरूर जाना चाहिए। तो ये जितने लोग आप एकदम से देखते हैं तो एक्चुअली में घबराए समान लगता है, आप जाके देखिए अगर कोई ना गए होंगे तो बहुत बार ऐसा दिखाई पड़ता था, टीवी में भी दिखाते थे कि कुंभ के मेले में वो होने के बाद जो गंदगी फैलती थी, हम देखते हैं कि गंगा का पानी खराब होने के बाद उसमें डुबकी लगाने की इच्छा नहीं हो रही थी लोगों की, फॉरगेट अबाउट द रिलीजियस पार्ट, लेकिन साधा जो नदी के पानी में जाके स्नान करना है, फिर से स्नान की जो बात है, नदी में स्नान क्यों करना चाहिए? एक छोटा सा डिफरेंस मैं बताऊंगा कि जो नल का पानी है उसे हम पानी कहते हैं, लेकिन जो नदी समुद्र इनका जो पानी है इसे हम जल कहते हैं। इसमें फर्क है, इसका फर्क यह है कि ये जो नदी का जो पानी है दैट इज फ्लोइंग वाटर, और फ्लोइंग जब ये रहता है इसका एक पार्ट नीचे ग्राउंड को जो टच जो होता है, जो टच रहता है दैट इज अ वो एक स्पर्श, जो स्पर्श होता है ग्राउंड से, उसके अलग अलग धातुओं से उसका स्पर्श होता है, और वो धातुओं के कारण वो पानी में अलग अलग क्वालिटीज आती है, और वो पानी वो क्वालिटीज ले लेके वो सामने जाता है, दैट इज अ फ्लोइंग वाटर, और उसे हम जल कहते हैं। उसमें डुबकी लगाना, गंगा का पानी मेडिसिनल क्यों है? गंगा के पानी में वो जब साइंटिस्ट ने जब देखा और जो उस पर पता चला कि क्या है, तो वो ही है। मेडिसिनल क्वालिटीज तो ठीक है इनहेरेंट गंगा में है, वो तो अलग बात है, लेकिन ये जो अलग अलग चीजें हैं, जो अलग अलग धातुओं से जो मेटल्स का उस कॉन्टेक्ट रहता है, उससे हम अलग तरीके से पवित्र होते हैं, शुद्ध होते हैं, स्वच्छ होते हैं। तो गंगा के पानी में डुबकी लगाने के लोग डरते थे, इतना गंदा पानी हो गया था, लेकिन आज गंगा पानी पूरा स्वच्छ हो गया है। कुंभ में डुबकी लगाते वक्त मैंने जो देखा वो एक ये पार्ट अच्छा था कि ये सब कुछ हमारी भाव भावना है कि हमें अर्पण करना चाहिए, हार पुष्प। वो अलाउ नहीं कर पा रहे थे, वो बोल रहे थे कि गंगा के पानी में आपको कचरा नहीं डालना है, गंगा के पानी में आपको कोई पुष्प या हार अर्पण नहीं करना है। उसका मतलब किसी के भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं था, लेकिन ये जो स्वच्छता के बारे में हम बात कर रहे हैं वो स्वच्छता उस पे दिखाई दी, और उसी के कारण इस बार का जो जो हम देखे जो कुंभ था वो एक अलग ही प्रकार का कुंभ था। तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो हमारे आसपास हमें दिखती है कि स्वच्छ क्यों रहना चाहिए। तो भगवत गीता में भी 16वें अध्याय में एक श्लोक आपको पता होगा कि तेजा क्षमा धृति शौचम, उसको शौच भी कहते हैं। तो तेजा क्षमा धृति शौचम अद्रोहो नाति मानिता भवंती संपदन देवी मभि जातस्य भारत। तो ये जो शौच है ये एक दैवी गुण है, ऐसा भी उसमें कहा हुआ है। तो हमको क्लीन रहना है, दैट इज अ गुड क्वालिटी विच वी हैव टू इंकलकेट इन आवर सेल्फ। तो स्वच्छता जो एज आई सेड डेफिनेशन, खुद को साफ रखना, तो दैट इज रिलेटेड विथ फिजिकल मेंटल पर्सनल एनवायरमेंटल सोशल। अगर स्वच्छ नहीं रहेंगे तो जो बीमारियां बाहर फैल रही थी, आप देखे कि अगर घर का मिडिल क्लास जो इंसान है, जो गरीब है, उसके घर का कर्ता पुरुष अगर उसको अगर कुछ हो जाता है तो कितनी प्रॉब्लम्स आती है घर में, और अगर उसको बीमारियों से ये सब झेलना पड़े तो बीमारियां फैलती क्यों हैं? क्यों बोलते हैं कि हाथ धोना चाहिए, हाथ धोना चाहिए? दिख गया हमको आज 2 साल में हम क्या झेल रहे हैं, हाथ धोना चाहिए ये कितनी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज हो गई है, नहीं तो हम मर जाएंगे सीधा सीधा कोरोना की वजह से। हाथ धोना ये कितना प्राइमरी हो गया था जो हम पहले कह रहे थे, लेकिन उसको कोई ध्यान नहीं दे रहा था।
जो बीमारियां नहीं फैलनी चाहिए उसके वजह से भी जो क्लीनलीनेस है वो करना कितना इंपॉर्टेंट है, और उसके लिए कुछ नहीं करना है। गैप जो मैं कह रहा था वो वही था कि मुझे करना है। अगर मैं करूंगा तो सब करेंगे, अगर सब करेंगे तो मुझे आपको आज फर्क दिख रहा है कि आज वो जो नए नए प्रकार के इनोवेटिव क्रिएटिव जो सब कुछ लाया था कि क्लीन सिटी, तो नागपुर, नागपुर मुझे पता है मैं नागपुर से हूँ, और आपके ही कॉलेज के पास जो फुटाड़ा लेक है, 5 साल पहले आप जाके देखे वो लेक में क्या होता था, वो जो गंदगी दिखती थी आज वो क्यों नहीं है? कोई सिर्फ सफाई कर्मचारी साफ कर रहे इसलिए? नहीं, आज वो एक दिमाग में सबके आ गया है कि मुझे साफ रखना है। बहुत बार ऐसे दिखता है अलग अलग जगहों पे, नागपुर में भी अलग अलग जगहों पे, कि लोग उठाते दिख रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे, ये सबसे ज्यादा एम्बेसेडर्स है स्वच्छता अभियान के। कोई अगर थूकता है तो बोलते हैं कि चाचा जी थूकिए मत, गंदा हो जाएगा। ऐसे कितने सारे हमने ही देखे, हमारे हमारे घर के भी बच्चे होंगे या बाहर के भी कहीं। तो अगर बच्चों को समझ में आता है तो हमें क्यों नहीं, हमको भी उसमें पार्टिसिपेट करके ये स्वच्छता के ओर एक कदम बढ़ाना चाहिए। जो ये स्वच्छता, शुद्धता, और जितना भी ये जितने भी हमने अभी जो डिस्कस किया, ये सारी चीजें हम खुद से रिलेटेड है, और इट इज रिलेटिव प्रोसेस। मैं मुझसे परिवार, मतलब एक व्यक्ति, व्यक्ति से परिवार, परिवार से घर, घर से समाज, समाज से राष्ट्र, राष्ट्र से विश्व। एंड घर एक जो है वो हमारा, इट्स अ सिंगल आइसोलेटेड यूनिट जहां पे हम ये सब सीख सकते हैं। आपने देखा होगा कि घर पे हमारी माँ इतना ज्यादा काम करते रहती है। बहुत बार ऐसा होता है कि ऐसा ऐसा मतलब ऐसा अनसेड रूल है कि हम चाहे जहां पे भी घर पे कचरा कर सकते हैं, हम हमारे कॉलेज में, स्कूल में, ऑफिस में जाने के बाद फिर वो माँ 2 घंटा अपना पूरा पीठ तोड़ के सब कुछ कचरा साफ करके घर को अच्छा बनाती है। लेकिन अगर आपको उसको कंट्रीब्यूट करना है तो उसे आपको उसके साथ उसकी सफाई नहीं करनी है, आपको अगर कंट्रीब्यूट करना है तो अपनी चीजें अपने अपने जगह पे रखनी है बस। आप अपनी माँ से पूछे कि मैंने अपने चीजें अपनी अपनी जगह पे रखने के बाद क्या फर्क पड़ा, वो यही बोलेंगे कि जो 2 घंटा मुझे आपकी चीजें ही ठीक करने के लिए लगता था वो अभी मुझे, मेरा मेरा ये 2 घंटे बच रहे हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो हम थोड़ा सा कंट्रीब्यूट करें तो पूरे दुनिया को इतना फर्क पड़ सकता है। आज हमने थोड़ा सा एक स्वच्छता अभियान क्या शुरू कर दिया तो पूरे देश में, पूरे विश्व में हमारे ये स्वच्छता की चर्चा हो रही है। तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा इनिशिएटिव लक्ष्मी नारायण इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ने लिया है, जो ये 15 दिन का है, जो पकौड़ा के बारे में सौरभ जी ने जो बात की, और उसमें मुझे पता चला कि इतने सारे स्टूडेंट्स भी इन्वॉल्व है। तो आई कॉन्ग्रेचुलेट ऑल ऑफ यू कि यू हैव टेकन सच अ ब्यूटिफुल इनिशिएटिव। सारे स्टूडेंट्स, सारे स्टाफ, और ऐसा ही करते करते अपनी यूनिवर्सिटीज और जितने भी ये लोग हैं, ये हम सब मिल के अगर इसमें एकजुट हो तो आज लंदन, यूएस, ऑस्ट्रेलिया जैसा देश हम भी देख सकते हैं। हमें भी पता है कि हमको पता है कि करना क्या है, हमको सिर्फ ये नहीं पता है कि कैसे करना। अगर हमको ये पता चल जाए कि करना कैसे है तो इम्प्लीमेंट करने का एक्शन प्लान रेडी है, बस यू हैव टू इम्प्लीमेंट दैट। तो मुझे लगता है कि एक शास्त्रों में जो हम कहते हैं हमेशा, जिसमें मैं अभी काम कर रहा हूँ, कि इंडियन नॉलेज सिस्टम, ये इंडियन नॉलेज सिस्टम एक ऐसा इनिशिएटिव भारत सरकार से है कि एनईबी 2020 में होलिस्टिक एंड मल्टीडिसिप्लिनरी एजुकेशन के लिए इसको बढ़ावा मिलेगा। जो बहुत बार प्रॉब्लम यही होता है कि जिसको संस्कृत आता है, जो इंजीनियर है उसको संस्कृत नहीं आता, जिसको संस्कृत आता है वो इंजीनियरिंग नहीं कर सकता, और इन दोनों का मेल ना होने के कारण ऐसी बहुत सारी चीजें हमारे शास्त्रों में है, दैट हैज टू बी रिवील्ड, दैट हैज टू बी कम आउट विथ डिफरेंट पर्सपेक्टिव। और वो उसी के कारण, उसी की इसमें हो सकता है जब हम ये एजुकेशन पॉलिसी में उसको डालें। और मुझे बहुत अच्छा लगा कि एक मेरा जो सौरभ जी ने जो इंट्रोडक्शन में कहा कि आई एम द प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर ऑफ जगतगुरु श्री देवनाथ इंस्टीट्यूट ऑफ वैदिक साइंस एंड रिसर्च, हम वैदिक साइंस एंड रिसर्च में यही काम कर रहे हैं। वेद या शास्त्र जिसे हम कहते हैं, दीज आर नॉट ओनली रिलीजियस, दीज आर साइंटिफिक। और इसको अगर हम अंदर जाके देखें, हमको अंदर जाने का चांस ही नहीं मिला। ये जो एजुकेशन पॉलिसी थी,
जो हम मैक्यूली एजुकेशन सिस्टम हमेशा बोलते हैं, ये एजुकेशन सिस्टम ने हमें कभी वो अपॉर्चुनिटी ही नहीं दी कि वेद या महाभारत या कुछ भी जो भी हमारा एंशियंट इंडियन टेक्स्ट है वो जाके देखे कि उसमें क्या है। बस 10वीं 12वीं ग्रेजुएशन, इंजीनियरिंग खत्म होने के बाद जॉब, तुरंत तुरंत सब कुछ सेटलमेंट, इस सब में कहाँ हमें टाइम मिलेगा कि इसमें क्या है वो देखने के लिए। तो NEP 2020 में ये अभी एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी 2023 से आने वाली है कि जो इंजीनियरिंग कर सकता है वो संस्कृत भी सीख सकता है, जो इंजीनियरिंग कर सकता है वो वेद भी पढ़ सकता है, और इट इज नॉट रिलेटेड विथ एनी ऑफ द धर्म, कास्ट, रिलीजन, नथिंग। वेद केवल मनुष्य कल्याण के लिए ही है, इसमें किसी कास्ट, किसी धर्म का उल्लेख नहीं है, ये मैं खुल के कह सकता हूं। इसलिए ऐसा बिल्कुल नहीं है कि वेद केवल इसी को पढ़ने चाहिए, इसको नहीं पढ़ना चाहिए। तो अगर मनुष्य कल्याण है तो हमें अधिकार है कि उसमें क्या है वो ज्ञान जान लेने का। तो वो एक अपॉर्चुनिटी इंडियन नॉलेज सिस्टम इस डिविजन ने हम सबको दी है, और मुझे गर्व होता है कि आज जो हमारी देश की गरिमा है और जो वेदों का व्यापकत्व है, जिसकी वजह से आज भारत विश्वगुरु था ये बोलते हैं, और विश्वगुरु है ही ये भी बोलते हैं, लेकिन बनाना है ये भी बोलते हैं, मतलब विश्वगुरु का थोड़ा सा एक पार्ट कहीं कम है, जो विश्वगुरु बनेगा इसकी जिसे हम कहते हैं कि वी कैन टेक केयर ऑफ दैट, कि वो विश्वगुरु बनेगा। तो विद दिस आई कॉन्ग्रेचुलेट ऑल ऑफ यू टू हैव टेकन द इनिशिएटिव फॉर स्वच्छ भारत, एंड विश यू हैप्पी टीचर्स डे ऑन दिस ऑस्पिशियस ओकेजन ऑफ टीचर्स डे, एंड विश यू गुड लक। भारत माता की जय। थैंक यू सो मच अनुराग जी। इवन मैं भी अभी हिंदी में बोलना चाहूँगा, क्योंकि कैसा होता है कि बीइंग इनटू अ टेक्निकल इंस्टीट्यूशन इंग्लिश आ जाता है बाहर। और मुझे भी ऐसा नहीं लगा था कि जब मुझे एक्सप्रेस करना है तो स्पॉन्टेनियसली इंग्लिश आ जाता है सामने। दैट इज हाउ हमारा पूरा जो सिस्टम जिसमें हम पले बड़े हैं, यानी जब जरूरत थी तब इंग्लिश अच्छे से नहीं आती थी, और जब अभी वी हैव द अपॉर्चुनिटी एंड द फ्रीडम टू टू यूज एनी लैंग्वेज, तब इंग्लिश आती है। तो आपने एक बहुत अच्छी बात कही कि जिसमें स्वच्छता इज नॉट, देर इज नो सच थिंग एज स्वच्छता, एक्चुअली इट इज द रिमूवल ऑफ द अनवांटेड थिंग्स। अगर आप जो आपको नहीं चाहिए, जो इफ इट इज नॉट समथिंग गुड फॉर द सोसाइटी और फॉर एन इंडिविजुअल, इफ यू जस्ट रिमूव इट, स्वच्छता इज अचीव्ड। सो ये काफी अच्छी बात कही आपने, यू गेव अ वेरी नाइस पर्सपेक्टिव इन टर्म्स ऑफ स्वच्छता ऑफ मन, चित्त, फिजिकल, बुद्धि, आत्मा, राइट? तो ये काफी अच्छा आपने एक पर्सपेक्टिव दिया है। आई एम श्योर कि हमारे यहाँ पे इंजीनियरिंग के सभी छात्र हैं यहाँ पे, और राइट फ्रॉम फर्स्ट ईयर टू फाइनल ईयर कुछ फैकल्टीज भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं अभी, और अभी काफी सारे लोग उनके, यानी जो जो भी उनका पाठ्यक्रम है उसमें प्रोजेक्ट्स एक मेजर रोल प्ले करते हैं। तो आई एम श्योर सम मे बी मोटिवेटेड टू टेक अप सम स्वच्छता रिलेटेड प्रोजेक्ट्स, जिसमें काफी सारा केमिकल इंजीनियरिंग वेस्ट टू वेल्थ के डायरेक्शन में काफी मूव कर रहा है, जिसमें हम जो भी वेस्ट जनरेट होता है, बी इट इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट या फिर बायोमास वेस्ट, फूड वेस्ट, जो भी वेस्ट जिसका अभी एक समाज को अभी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन क्वेश्चन सामने है कि वो ये वेस्ट का क्या करे, तो दिस इज वेयर केमिकल इंजीनियरिंग इज कमिंग इन टू द पिक्चर एंड ट्राइंग टू फाइंड आउट सोल्यूशन विच कैन एड वैल्यू टू द वेस्ट। जो सर्कुलर इकोनॉमी की हम बात करते हैं, तो ये सारी चीजें आर एक्चुअली प्रोपेल्ड थ्रू केमिकल इंजीनियरिंग, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे इंसान कुछ भी करे, कोई भी प्रोडक्ट यूज करे या प्रोडक्ट यूज करने के बाद केमिकल इंजीनियरिंग ही सामने आता है। एंड वी एज अ कम्युनिटी फील वेरी प्राउड ऑफ इट कि जो भी ह्यूमन जहाँ पे भी इंटरेक्शंस होते हैं वहाँ पे केमिकल इंजीनियरिंग प्लेज अ वेरी सिग्निफिकेंट रोल। तो आपने बहुत अच्छी बात कही है सर, और लक्ष्मीनारायण इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के तरफ से आई थैंक यू फॉर शेयरिंग योर नॉलेज विथ अस, और लेट अस होप कि कोरोना गिव्स अस एन अपॉर्चुनिटी टू ओपन अप आवर इंस्टीट्यूट्स सो दैट वी कैन इन्वाइट यू टू अवर कैंपस
and deliver a lecture for us. Let me also add on ki all the respected staff members and students which are sitting over here, Saurabh sir is a so nice person and is a good friend of mine, and I actually I am proud of him. He is such a good teacher also. So the students which are present over here, and I can definitely say he bahut hi good at heart and a good teacher. Aur teachers day ke din mujhe mere friend ko ye kehne ka jo opportunity mili hai, isliye main ruk nahi paya. मैं ये बोल रहा हूँ कि आप जितने भी स्टूडेंट्स बैठे हैं, बहुत अच्छे सर मिले हैं आपको. बहुत कम ऐसे चांसेस होते हैं कि टीचर्स बहुत अच्छे मिलते हैं, तो यू ओव दैट एंड यू डिजर्व दैट. नहीं सर, एक एक चीज मैं ऐड करना चाहूंगा, टीचर्स सर हमेशा अच्छे अच्छे ही होते हैं. उन दिस इज द मोस्ट सेल्फलेस थैंकलेस प्रोफेशन वन कैन चूज, और सभी प्रकार के टीचर्स होते हैं, और सभी प्रकार के टीचर्स कुछ ना कुछ हमको इन सम और अदर फॉर्म दिया करते हैं. तो देर इज नो सच थिंग एज अ गुड टीचर और अ बैड टीचर, एवरीवन डज गुड विद देयर कैपेबिलिटी. तो इसी नोट पे शुक्रिया जी, आप हमारे साथ जुड़े, और आई थिंक स्टूडेंट्स इन सबका मोटिवेट हो इन सबसे, or try to inculcate all these learnings from this talk into their daily life. Thank you so much on behalf of LIT, sir, and I'm looking forward to meet you in person. Whenever you find time to come down to Nagpur, do let us know. We'll be glad to meet you, sir. Thank you so much. Thank you everyone for joining us on this Sunday morning, and I wish all of you a very happy Teacher's Day, because everyone are teacher in some or other form. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you.